हेलो गाइस। वाओ, ये देखो हम तो बेबी के घर में आ गए हैं। और उन्होंने यहाँ देखो, ये इतना सारा सामान, ये बेबी की मम्मा यहाँ क्या कर रही है इन बर्तनों के साथ। वाओ, ये देखो यहाँ पे तो कुछ खाना बन रहा है। ये बेबी के लिए खाना बनाया जा रहा है। वाओ, ओ बेबी, आज तुम्हारे लिए खाना परोसेंगे। ये देखो दोनों कप यहाँ पे भी पड़े हैं और ये देखो यहाँ पे प्लेट्स हैं। बेबी तुम्हारे मजे ही मजे। देखो बेबी बहुत खुश है। वाओ, बेबी को हम आज लेके जाएंगे। चलो बेबी, पहले हम सैर करके आते हैं इस डंपर में। ये देखो डंपर लगाया बेबी के लिए। ये बेबी डंपर में बैठ गया है। ये बेबी का डंपर है बच्चों। वाओ, चलो चलो ये रोड से इसको लेके जाएंगे। वाओ, कितनी शानदार रोड है ये। वाओ, चलो बेबी आपको लेके जाते हैं यहाँ से। वाओ, हम सैर करेंगे घूमे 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 घूमे। चलो बेबी पहुंच गया है रोड पे। चलो इसको लेके जाते हैं। वाओ, वेरी नाइस। ये देखो ट्रक, देखो कितना बड़ा ट्रक है। वाओ, ये कहाँ पहुंच गया। ओ नो, पुलिस की गाड़ी ये यहाँ क्या कर रही है। चलो चलो तुमको साइड करते हैं। जाओ जाओ जाओ। इस पे तो साइलेंट भी बजता है बच्चों। ये देखो यहाँ से इसका साइलेंट बजता है, हमने ऑन कर दिया है। वाओ, वेरी नाइस। चलो इसको लेके चलते हैं। वाओ, पुलिस की गाड़ी का साइलेंट तो ऑन हो चुका है। चलो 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 इसको लेके जाते हैं यहाँ से। वाओ, और बच्चों तुम्हें वीडियो पसंद आ रही तो फटाफट से जाके वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को कर दो सब्सक्राइब। वाओ, ये गाड़ी को हमने साइड में लगा लिया। नो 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 नो, ये क्या, वो भालू ये कहाँ आ गया गाड़ी के ऊपर। चलो पहले हम बेबी को निकाल लेते हैं। और दूसरी गाड़ी पे तो भालू है, भालू। ओ नो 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 नो, ये देखो कार के ऊपर भालू जा रहा है और बेबी को हमने साइड में लगा दिया है। वाओ, यहाँ पे ट्रेन है। ये देखो ट्रेन। वाओ, ये ट्रेन कहाँ जा रही है। ये यहाँ पे देखो। ओ नो नो नो, ये तो बहुत लंबी लाइन है। वाओ, इस लाइन से ट्रेन जाएगी। वाओ, ये देखो ट्रेन है। ये तो 2 बोगी वाली ट्रेन है। ये इंजन है, ये बोगी है। वाओ, चलो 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 इसको ऑन करेंगे हम यहाँ से। ये इसका बटन है, इसको ऑन कर दिया है। वाओ, ये देखो हमारी ट्रेन चल पड़ी। चुक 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 चुक। वाओ, नो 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 नो, ये तो रुक गई है। ओह, ये दीवार से टकरा गई है। चलो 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 इसको निकालो यहाँ से। वाओ, चलो ट्रेन चलो, यहाँ से इसको निकाल लेते हैं। वाओ, फिर से हम। ओ नो नो, ये क्या हो रहा है ट्रेन के साथ। ओ, ये तो ट्रेन की पटरी से बाहर हो गई। चलो इसको रख लेते हैं। वाओ, ये देखो आ गई हमारी ट्रेन। ओ नो नो, फिर से रुक गई है। चलो आगे देखते हैं आगे क्या है। ओ वाह, यहाँ पे तो बेबी रुका पड़ा है और यहाँ देखो ये क्या है। ओ नो नो, ये देखो बापू। ओ, स्पाइडरमैन भी है। वाह, चलो चलो बेबी तुम यहाँ पे सेफ हो। चलो चलो तुम यहाँ पे सेफ हो, इनके साथ यहाँ पे तुम यहाँ पे रहोगे। चलो तुमको यहाँ पे बैठा देते हैं बेबी, यहाँ पे तुम बैठ जाओ। वाह, देखो बेबी तो आराम से बैठ गया, हवा में झूला झूल रहा है। वाह, और यहाँ डोरेमोन भी है। ये देखो दो डोरेमोन। ओ डोरेमोन, तुम क्या कर रहे हो। तुम ढोलक क्यों नहीं पीट रहे हो। चलो चलो चलो, यहाँ स्पाइडरमैन भी है। ये देखो स्पाइडरमैन। चलो तुम खड़े हो जाओ। ओ नो नो नो, चलो खड़े हो जाओ। वाओ, ये देखो स्पाइडरमैन खड़ा हो चुका है। वाओ, बैटमैन भी है। प्यारे बच्चों लाइक कर दो। वाओ, ये देखो ये टावर है। वाओ, वेरी नाइस। और यहाँ पे देखो ये सुपरमैन, बैटमैन, स्पाइडरमैन, तीनों ही योद्धा यहाँ पे हैं। और ये देखो भोंपू भी है। वाओ, ये भोंपू किस काम आता है। ओ, लगता है जंगली जानवरों को भगाते हैं इससे। ये देखो ये भोंपू है। वाओ, वेरी नाइस वेरी नाइस। ये तो बचता भी है। ओ, चलो इसको रख लेते हैं। वाह, वेरी नाइस बापू, वेरी नाइस। तुम बेबी के पास रहो, तुम बेबी के पास ही यहाँ पे रहोगे। वाह, जब भी हमें खतरा होगा तुमको हम बचा लेंगे। वाह, वेरी नाइस। ओ, ये देखो यहाँ पे कौन है। ओ, बेबी की बहन है, छोटी बहन यहाँ पे बैठी है बेबी के घर में। वाह, चलो चलो चलो, ये बेबी की बहन का घर है। वाह, बेबी तुम तो यहाँ पे हवा में लटक के बहुत अच्छे लग रहे हो। वाह, चलो चलो यहाँ पे देखते हैं। ओ नो नो, ये जंगली जानवर भी आए हैं यहाँ और ये तो गाड़ी पे ही चढ़ गया है। चलो इसको लेके चलते हैं। ये गाड़ी पे यहाँ पे चढ़ा हुआ जानवर है और यहाँ पे देखो और भी जंगली जानवर है। ओ नो नो, ये देखो सब वेट कर रहे हैं यहाँ पे। ओहो, ये देखो ये यहाँ कहाँ से आए हैं। यहाँ पे ये भालू तो आराम से बैठा है कार के ऊपर। लगता है हमें इसे ले जाना पड़ेगा। चलो कार को करते हैं ऑन और इसको लेके चलते हैं जंगल में और इसको छोड़ के आएंगे। चलो कार चलो, चढ़ो यहाँ से। तुम्हारे ऊपर बहुत बड़ा जानवर बैठा है। ये देखो हमारी कार चढ़ गई है रोड पे। वाओ, ये जानवर बड़े ही आराम से जा रहा है गाड़ी में बैठ के। बच्चों देखो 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 इसको। वाओ, इसको हम जंगल में लेके जाएंगे। इस गाड़ी को भी जंगल में पहुंचा देंगे।
वाओ, ओ नो नो, ये तो गिर गया है। ओह, ये भालू नीचे गिर गया है। ओ, जानवर को तो चोट लग चुकी है। चलो फिर से तुम बैठ जाओ यहाँ। अब तुम्हें हम लेके जाते हैं हॉस्पिटल। तुम्हें जानवरों के हॉस्पिटल में छोड़ के आते हैं। वाओ, वेरी नाइस। अब हम आगे देखेंगे आगे क्या मिलता है हमें। ओ, यहाँ पे पुलिस की गाड़ी भी थी। चलो इसको लेके चलते हैं। वाओ, चलो चलो चलो, पुलिस की गाड़ी तुम यहाँ पे साइड पे लग जाओ। यहाँ पे तुम्हारी जरूरत है। यहाँ साइड में लग जाओ और यहाँ पे तुम बेबी की रक्षा करोगे। वाओ, बेबी की बहन भी बैठी है और बेबी भी बैठा है बड़े आराम से। अब हम पुलिस की गाड़ी को लेके जाएंगे। और इस ट्रेन को यहाँ पे क्यों रोक दिया है? चलो चलो चलो, इसको भी ऑन करते हैं। चलो ट्रेन चलो। वाओ, चलो चलो, नो नो नो, इसको धक्का देना पड़ रहा है। यहाँ पे इसको साइड में लगा देते हैं। वाओ, ये ट्रेन भी साइड पर लग चुकी है। वाओ, ये टैंक है, ये हेलीकॉप्टर है। ओ, हेलीकॉप्टर को उड़ा के देखते हैं। चलो चलो, ये ग्रीन कलर का हेलीकॉप्टर आसमान में उड़ाएंगे हम। वाओ, चलो बच्चों चलो, इसको आसमान में उड़ाते हैं बड़े ही आराम से। और ये देखो, हेलीकॉप्टर ने उड़ान भर दी है और आसमान में पहुंच चुका है। वाओ, चलो चलो चलो, इस हेलीकॉप्टर को हमने लैंड भी तो कराना पड़ेगा। चलो इसको यहाँ पे डोरेमोन के पास लैंड करा देंगे। ओह नो नो नो, यहाँ पे तो जगह ही नहीं है। चलो आगे बढ़ो। वाओ, यहाँ पे बेबी है। ओह, बेबी के यहाँ पे छत पे इसको लैंड करा सकते हैं हम। चलो बेबी बेबी, यहाँ पे इसको हम लैंड कराते हैं छत पे तुम्हारे। वाओ, ये हेलीकॉप्टर ने हमने छत पे लैंड करा दिया है।